हाय फ्रेंड, आज मैं लाई हूँ आपके लिए फ्रिज को क्लीन करने का ऐसा तरीका। सिर्फ एक टूथ ब्रश से आज हम फ्रिज को क्लीन करने वाले हैं। जो बारिश के मौसम में फ्रिज बहुत ज़्यादा गंदी हो जाती है, अंदर से बहुत ज़्यादा कालापन आ जाता है, उसे हम डीप क्लीन आज करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। तो देख सकते हो बेल्ट के ऊपर कितनी ज़्यादा यहाँ पे कांजी जमी है, फंगस जमा है। तो ये वाली दिक्कत हमें ज़्यादातर आती है बारिशों में, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा लगातार बारिश हो रही है। जो हम फ्रिज के ऊपर कवर डालते हैं, चाहे वो कपड़े का हो या चाहे वो प्लास्टिक का हो, उसकी वजह से भी बहुत ज़्यादा फंगस हो जाती है। पर ये हम देख नहीं पाते, क्योंकि फ्रिज को तो हम डीप क्लीन कर लेते हैं, पर जो उसकी बेल्ट होती है उसे हम बिल्कुल भी डीप क्लीन नहीं करते हैं और उसे हम इग्नोर करते रहते हैं। तो आज हम करने वाले हैं उसी की क्लीनिंग। तो देख सकते हो कितनी ज़्यादा यहाँ पे कालक जमी है मेरी फ्रिज के अंदर, और इसे हम क्लीन करने वाले हैं घर की ही चीज़ों से। तो सबसे पहले जो ऊपर का कवर है उसे आपको हटा देना है। और यहाँ पे आप बारिशों में बिल्कुल भी कवर का यूज़ ना करें, चाहे वो प्लास्टिक का हो चाहे वो कपड़े का हो। तो यहाँ पे आपको स्विच यहाँ पे बंद कर देना है जब भी आप फ्रिज की क्लीन करो। तो आज हम बनाने वाले हैं होममेड क्लीन करने का लिक्विड। एक बाउल में मैंने ऐड किया है विनेगर। जो हम चाइनीज़ कुकिंग के लिए यूज़ करते हैं वही विनेगर आपको यूज़ करना है। 1 से 1.5 चम्मच के करीब आपको यूज़ करना है बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा और विनेगर से बहुत अच्छी क्लीनिंग होती है, गंदगी पूरी साफ़ हो जाती है। और यहाँ पे हम ऐड करेंगे आधा नींबू। नींबू से यहाँ पे जो फंगस वगैरह के दाग होते हैं, जो फंगस की स्मेल होती है, वो भी अच्छी तरीके से निकल जाएगी। और इसे अच्छी तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। ये बहुत अच्छा लिक्विड यहाँ पे रेडी हो गया है। इसमें हम ऐड करेंगे जो आप जेल यूज़ करते हो बर्तन वगैरह क्लीन करने के लिए, उसी को आपको ऐड करना है। और ये वाला मिश्रण आपका रेडी हो गया है। और ये वाला लिक्विड बहुत अच्छा है बर्तन वगैरह क्लीन करने के लिए। अगर आप कोई भी दूसरा यूज़ करते हो तो वो भी आप ऐड कर सकते हो। तो सबसे पहले जो यहाँ पे फंगस लगी है, तो उस बेल्ट को हमें उतार देना है। तो देख सकते हो बेल्ट ऐसे ही निकाल देना है। और बेल्ट के अंदर बहुत ज़्यादा गंदगी जमी होती है, ये हम हमेशा ही इग्नोर करते हैं। तो चलिए इसके अंदर भी और बाहर भी अच्छी तरीके से क्लीन करना है। तो यहाँ पे आपको ऐसे ही कोई भी कपड़ा ऐसे लगा देना है ताकि फ्रिज नीचे गंदी बिल्कुल ना हो। ये कोई भी आपको टूथब्रश ले लेना है पुराना सा। ऐसी वीडियो आपको पूरे यूट्यूब पर बिल्कुल नहीं मिलने वाली है। फ्रिज की ऐसी डीप क्लीन आज तक किसी ने शेयर नहीं किया है, सभी के साथ ये प्रॉब्लम हो जाती है। तो देखिए ऐसे ही आपको पहले सूखे ब्रश से क्लीन कर लेना है ताकि एक्स्ट्रा जो गंदगी है वो पूरी निकल जाए। तो चलिए मैं ऐसे ही सारी बेल्ट को आपको करना है, ऊपर भी नीचे भी, फिर इसको मैं निकाल के भी आपके साथ क्लीन करके बताने वाली हूँ। तो देख सकते हो वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, तो प्लीज़ पूरी वीडियो को देखिए, बिल्कुल भी आप यहाँ पे स्किप ना करें। अगर वीडियो पसंद आती हो तो शेयर भी ज़रूर करें। तो देख सकते हो अंदर भी मैं यहाँ पे निकालते जा रही हूँ बेल्ट को। और ये रबड़ भी बहुत आसान तरीके से क्लीन हो जाता है और लग भी जाता है, बिल्कुल भी डरने की यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं है आपको। तो सूखा जो होता है गंदगी वो पूरी आसानी से यहाँ पे निकल जाती है, जाले वगैरह भी होती है थोड़ी थोड़ी, वो भी निकल जाती है। तो देख सकते हो ऐसे आपको कर लेना है इसे। अभी देखिए यहाँ पे मैंने सूखा यहाँ पे टूथब्रश से कर दिया है। अब यहाँ पे हम लिक्विड अप्लाई करेंगे जो मैंने बना के रखा था, उसी से आपको ब्रश से अच्छी तरीके से क्लीन कर लेना है। तो देख सकते हो बहुत अच्छी तरीके से ये क्लीन करने वाला है लिक्विड, इतना ज़्यादा अच्छा है। इसके सामने जो महंगे महंगे ब्रांडेड क्लीनर आते हैं वो भी बिल्कुल फेल हो जाएंगे। सिर्फ लगाने मात्र से ही इसकी पूरी कालक निकल जाएगी और बिल्कुल भी स्मेल नहीं आएगी आपकी फ्रिज। तो देखिए ऐसे ही अच्छी तरीके से आपको लगा लेना है इसे, बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम के लिए नहीं छोड़ना है। अंदर बाहर पूरी तरीके से इसे आपको अप्लाई कर लेना है। तो देख सकते हो मैं नीचे भी इसे लगाते जा रही हूँ, साइड में, किनारों पे। तो चलिए ऐसे ही आपको बेल्ट निकाल लेना है। हाफ यहाँ पे निकालना है, पूरी बेल्ट ना निकाले। अगर आपको डर लगता है तो इसे हाफ हाफ निकाल के आप क्लीन कर सकते हैं। तो देख सकते हो अंदर कितनी ज़्यादा गंदगी जमी है, बहुत ज़्यादा कालक जमी है, फंगस लग जाती है फ्रिज के अंदर, क्योंकि हम फ्रिज को डीप क्लीन करते रहते हैं। पर ये वाले पार्ट को हम हमेशा स्किप कर देते हैं, हमें समझ नहीं आता है कि इसे क्लीन कैसे करें। तो आपको यहाँ पे ऐसा वाला कपड़ा ले लेना है, माइक्रो फाइबर का जो क्लॉथ आता है
उसे ही आपको यूज़ करना है। अगर आपके पास ना हो तो इसका मैं लिंक आपको दे दूँगी, आप वहाँ से भी परचेज़ कर सकते हो। और मार्केट में तो आसानी से ये वाला कपड़ा मिल ही जाता है। देख सकते हो ऐसे ही पहले आपको सूखे कपड़े से क्लीनिंग कर लेनी है। जहाँ जहाँ आपने लिक्विड लगाया है सारी जगह पे आपको सूखे कपड़े से क्लीनिंग कर लेनी है। और ये वाला प्रोसेस आप 6 महीने में एक बार कर सकते हो, महीने में एक बार करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इतनी ज़्यादा बेल्ट हमारी ख़राब नहीं होती है। पर बारिशों में ये वाली दिक्कत हमेशा हमें रहती है। जो ऊपर हम कवर वगैरह लगाते हैं, चाहे प्लास्टिक का लगाओ चाहे यहाँ पे कपड़े का लगाओ, उसकी वजह से भी ये दिक्कत आ जाती है। तो देख सकते हो बेल्ट हमारी कितनी ज़्यादा क्लीन हो गई है, बहुत ही अच्छी लग रही है। और अंदर भी आपको लगा लेना है। जो ऊपर का पार्ट होता है उसके ऊपर भी थोड़ा सा मैं लिक्विड ऐड करूँगी, ताकि ऊपर भी अच्छी तरीके से क्लीन हो जाए, क्योंकि जो मैंने कवर रखा था उसके अंदर थोड़ी सी फंगस लग गई थी। साइड से किनारे से सारी जगह पे मैं यहाँ पे क्लीन कर लूँगी। मैंने ऑलरेडी एक वीडियो शेयर किया है डीप क्लीनिंग कैसे करें फ्रिज की, उसे भी ज़रूर चेकआउट कीजिए, उसका लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो ऊपर से आपको एक सूखे कपड़े से पोंछ देना है। यहाँ पे मैं जो भी कपड़ा यूज़ कर रही हूँ वो पूरे माइक्रो फाइबर के कपड़े में यूज़ कर रही हूँ। और यहाँ पे देखिए ऐसे आपको बेल्ट को लगा देना है। बहुत आसान तरीका है, बिल्कुल भी आपको दिक्कत नहीं होगी। और इसकी वजह से भी आपको महंगे महंगे लिक्विड लेने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। तो देखिए ऐसे ही आपको यहाँ पे लिड लगा देनी है, रबड़ लगा देनी है, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होगी आपकी। आप बेफिक्री होकर ये वाला तरीका यूज़ कर सकते हो। तो देखिए कितनी ज़्यादा यहाँ पे क्लीन हो गई हमारी फ्रिज। तो प्लीज़ वीडियो अगर अच्छी लगती हो तो ज़रूर शेयर कीजिए, लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। आपकी वजह से मैं अच्छी अच्छी वीडियोज़ लाती हूँ। अगर आपको किसी टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए, उसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाने की कोशिश करूँगी। अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। और मैंने ऑलरेडी एक वीडियो डाल रखी है फ्रिज के ऊपर।